Assalamu alaikum dear students, I am your English teacher Miss Rabia here. This video is about a poem Stopping by Words on a Snowy Evening by Robert Frost. In this video, you will learn translation, words meaning, rhyming scheme, figure of speech, paraphrasing, summary and its theme. Let's start. Whose words these are, I think, I know. ये किसकी लकड़ियां हैं? मुझे लगता है कि मैं जानता हूँ. Here word wood means लकड़ियां, या फिर इसका hidden meaning है जंगल, forest. कि ये किसका forest है? मुझे लगता है कि मैं जानता हूँ, यानी कि इस forest के owner को मैं जानता हूँ. His house is in the village though अगरचे. इसका घर अगरचे गांव में है. किसका? Owner of the woods, इस जंगल के बादशाह का. He will not see me stopping here. वो मुझे यहाँ रुकते नहीं देखेगा. To watch his woods fill up with snow. अपनी लकड़ियों को बर्फ से ढके हुए देखने के लिए. Fill up, covered, full. Snow, बर्फ. Here first stanza is completed. First of all we will do its rhyming scheme. So how to find out the rhyming scheme? To find out the rhyming scheme of stanza, first of all you have to look at the last words. Last words are know, though, here, snow. इसमें हमारा first word जो है लाइन के एंड पे know है, इसको हम a name दे देंगे. Then though इसका rhyming word है, इसको भी a name देंगे. Here जो है वो rhyming word नहीं है know का और दो का, इसको हम b name दे देंगे. और snow जो है नो और दो का राइमिंग वर्ड है, इसको भी हम ए देंगे. सो द राइमिंग स्कीम ऑफ फर्स्ट स्टैंजा इज ए ए बी ए. स्टूडेंट्स, रॉबर्ट फ्रॉस्ट यूजेस सेवरल लिटरेरी डिवाइसेस और स्ट्रक्चर्स दैट इनहेंस द राइटर्स मैसेज. सो वी आर गोइंग टू डू लिटरेरी डिवाइसेस और फिगर ऑफ स्पीच यूज्ड इन दिस स्टैंजा. फर्स्ट ऑफ ऑल एलिट्रेशन. व्हाट इज एलिट्रेशन? Repetition of same consonant sound in a line. What? Repetition of same consonant sound in a line. For example, his house. In these words, her sound is repeating here and ha is consonant sound. In third line, see me stopping. The sound sa in the word see and sa in stopping is repeating. So, see me stopping is another example of alliteration. In the fourth line, to watch his words. Again, wa sound is repeating here. So, this is also example of alliteration. Second figure of speech is used in the first stanza is hyperbole. What is hyperbole? A hyperbole is an overstatement or an exaggeration. ये बात को बढ़ा चढ़ा कर बताना. Okay, example of hyperbole is the line, last line of this first stanza. The line, to watch his woods fill up with snow is a hyperbole. The woods are not literally filling with the snow. Frost is trying to help the reader create a mental image of how thick and snowfall is. Now, it's paraphrasing. स्टूडेंट्स, पैराफ्रेजिंग के कुछ रूल्स आप माइंड में रखें कि पैराफ्रेजिंग में हम लाइंस को एक्सप्लेन नहीं करते, वी जस्ट रीस्टेट द लाइंस. उन्हीं लाइंस को रीस्टेट करते हैं, उनको एक्सप्लेन नहीं करते. सेकेंडली, जो प्रोनाउन स्टेंजा में यूज़ किया गया है वही प्रोनाउन हम यूज़ करते हैं. थर्ड जो हमारा रूल है, वी डोंट राइट इन दिस स्टेंजा द पोएट सेज दिस टाइप ऑफ लाइंस, वी डोंट राइट. ओके, नाउ पैराफ्रेजिंग ऑफ फर्स्ट स्टेंजा. आई थिंक I know whose words these are. I also know that his house is in the village. If I stay here for a while to see the woods covered with snow, the owner of these woods will not be able to see me. Now, second stanza. My little horse must think it queer. Queer, strange, ajeeb, odd, strange, ajeeb lagna. मेरे छोटे घोड़े को ये अजीब लगता है. टू स्टॉप विदाउट अ फार्म हाउस नियर, नजदीक किसी फार्म हाउस के बगैर रुकना. बिटवीन द वुड्स एंड फ्रोजन लेक, जंगल और जमी हुई झील के दरमियान. द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर, साल की स्याह तरीन शाम. फ्रोजन जमी हुई,
darkest, siyahtareen, lake, jheel. First of all, rhyming scheme. The last words are cure, near, lake, year. Cure और here जो है वो rhyming words हैं और here का be name दिया था हमने, तो ये इसकी rhyming scheme जो है वो be होगी. Near also be, lake इससे related इसका rhyming word कोई भी नहीं है अभी तक poem में आया last में, इसलिए इसकी rhyming जो name होगा वो see होगा. Year, year भी near और quiver और here से match हो रहा है इसलिए इसको हम be ही name देंगे. So rhyming scheme of this stanza is be, be, see, be. Now, figure of speech used in this stanza. First of all, personification. Personification क्या है? Human being quality को non-human being को दे देना. जैसा कि first line, my little horse must think. Thinking की जो quality है वो human being की है, लेकिन यहाँ horse की बात हो रही है. तो ये यहाँ पे personification की example है, personification है. Students, इस poem में एक और figure of speech use हुआ है, imagery. अब इमेजरी क्या है? इमेजरी इज द कंस्ट्रक्शन ऑफ डिटेल्स यूज्ड टू क्रिएट मेंटल इमेज इन द माइंड ऑफ द रीडर थ्रू द विजुअल सेंस एज वेल एज द सेंस ऑफ टच, स्मेल, टेस्ट और साउंड. ये ऐसे वर्ड्स जिनको सुनते ही आपकी आपके माइंड में उसकी पिक्चर क्रिएट हो जाए तो वो क्या होगी? इमेजरी होगी. आप इस सेकेंड स्टेंजा में फ्रोजन लेक का जब आप वर्ड पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो आपके माइंड में एक इमेज क्रिएट हो जाएगी फ्रोजन लेक की. ठीक है, सो दिस इज एग्जांपल ऑफ इमेजरी. नेक्स्ट हमारे पास जो फिगर ऑफ स्पीच है वो है मेटाफर. मेटाफर क्या है? इज वर्ड और फ्रेज यूज टू डिस्क्राइब समबडी समथिंग एल्स इन द वे दैट इज डिफरेंट फ्रॉम इट्स नॉर्मल यूज. ठीक है, मेटाफर की इस स्टेंजा में कोई एग्जाम्पल नहीं है, जिस स्टेंजा में होगी मैं डिटेल के साथ फिर वहां आपको बताऊंगी. नाउ पैराफ्रेजिंग, माय लिटिल हॉर्स विल डेफिनेटली फाइंड इट ऑकवर्ड टू स्टॉप बिटवीन द वुड्स एंड अ फ्रोजन लेक ऑन द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर स्पेशली विदाउट अ फार्म हाउस इन द नेबरहुड. स्टेंजा 3, ही गिव्स हिज हार्नेस बेल्स अ शेक. वो अपने साथ बंधी हुई घंटियों को हिलाता है. यहाँ पे हॉर्स की बात हो रही है. ठीक है, टू आस्क इफ देयर इज सम मिस्टेक, ये पूछने के लिए कि कहीं कोई गलती तो नहीं हुई. द ओनली अदर साउंड्स द स्वीप, इसके अलावा और आवाज सिर्फ हवा के चलने की है. ऑफ इजी विंड एंड डाउनी फ्लेक, नर्म हवा के चलने और बर्फ के गाले गिरने की आवाज. हार्नेस बेल्ट, हार्नेस कहते हैं बंधी हुई, आपने अक्सर जानवरों के गले में लटकती हुई बेल्स देखी होंगी तो उसको कहते हैं हार्नेस बेल्स. शेक हिलाना, स्वीप हवा के चलने की आवाज, डाउनी फ्लेक बर्फ के नर्म गाले, सॉफ्ट पार्टिकल्स ऑफ आइस और पीसेस. ओके, फिगर ऑफ स्पीच यूज्ड इन द थर्ड स्टेंजा आर इज पर्सोनिफिकेशन. पर्सोनिफिकेशन क्या है इसमें जी? ही गिव्स His harness bells a shake. Horse की बात हो रही है कि horse जो है अपनी harness bell जो उसके गले में बंधी हुई घंटियां हैं उसको shake करता है to get the speaker's attention. Speaker की attention हासिल करने के लिए, to see if he made a mistake in stopping. कि कहीं उसने यहाँ पे रुक के गलती तो नहीं, कुछ कोई उससे गलती तो नहीं सरजद होगी जो यहाँ पे रुक गए. Actually horse में ये quality नहीं है. ठीक है कि वो सोचे या फिर अटेंशन हासिल करने के लिए हार्नेस बेल शेक करे. ठीक है, या ये सोच रहा हो कि कहीं हमने कोई मिस्टेक तो नहीं कर दी, तो ये पर्सोनिफिकेशन होगा. सेकंड लाइन में है सम मिस्टेक, इसमें सा और मा साउंड जो है वो रिपीट हो रही है. देन थर्ड लाइन में साउंड्स द स्वीप इज ऑल्सो एग्जाम्पल ऑफ एलिट्रेशन. स्टूडेंट्स, हार्नेस बेल्स जो है वो इमेजरी भी है. इमेजरी साउंड कि जब आप हार्नेस बेल्स का नेम सुनते हैं या पढ़ते हैं तो वो बेल्स आपके माइंड में, उस बेल की आवाज जो है आपके माइंड में आ जाती है, तो ये इमेजरी की एग्जांपल भी है. नाउ पैराफ्रेजिंग स्टेंजा 3, द हॉर्स शेक्स हिज हार्नेस बेल टू इंक्वायर इफ द राइटर हैज स्टॉप्ड देयर बाय मिस्टेक. द राइटर कैन ओनली हियर द स्वीपिंग ऑफ विंड ब्लोइंग देयर. वर्ड जो स्वीप है ये भी हमारे पास इमेजरी है, हवा के चलने की आवाज, इमेजरी ऑफ, ये ऑडिटरी इमेजरी है. ठीक है,
इसके अलावा जो डाउनी फ्लेक के वर्ड्स हैं, ये भी हमारे पास इमेजरी की एग्जाम्पल है. नाउ स्टैंड्स द फोर्थ, द वर्ड्स आर लवली डार्क एंड डीप, बट आई हैव प्रोमिसेस टू कीप, एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप, एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप. कि जंगल जो है वो खूबसूरत, सयाह और घना है, लेकिन मैंने अपना वादा पूरा करना है और सोने से पहले मीलों का सफ़र तय करना है, और सोने से पहले मीलों का सफ़र तय करना है. लवली ब्यूटीफुल, डीप घने, प्रोमिसेस ऑथ, कीप निभाने हैं, फुलफिल. इन लास्ट स्टैंजा द पोएट हैज यूज्ड मेटाफर, एंड मेटाफर इज अ वर्ड और फ्रेज यूज्ड टू डिस्क्राइब समबडी और समथिंग एल्स इन अ वे दैट इज डिफरेंट फ्रॉम इट्स नॉर्मल. मेटाफर को उर्दू में इस्तियारा कहते हैं, यानी कि उधार लेना. इसमें हम कंपैरिजन किस तरह से करते हैं कि एक चीज़ को दूसरी चीज़ करार देते हैं. ठीक है, अब एग्जांपल क्या है, द वुड्स आर लवली डार्क एंड डीप. हियर द वुड्स आर मेटाफोरिकली डिस्क्राइब्ड एज लवली डार्क एंड डीप, सजेस्टिंग दैट दे आर अट्रैक्टिव एंड क्रिएटिंग अ डीप थॉट. और एक्चुअल में ऐसा क्या है कि वुड्स लवली नहीं है. ठीक है, वहाँ पे आप अकेले स्टे नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा आप खौफजदा हो जाएंगे जंगल में जाके. फिर हमारे पास यहाँ पे एलिट्रेशन यूज़ हुई है, डार्क एंड डीप, रिपीटेशन ऑफ डा साउंड एंड बोथ आर कॉन्सनेंट साउंड्स. पैराफ्रेजिंग, द वुड्स आर लवली, दे आर डार्क एंड थिक, बट आई हैव कमिटमेंट्स टू अकम्प्लिश एंड ट्रैवल अ लॉन्ग जर्नी बिफोर आई स्लीप.